वेलकम टू आर इसी सोल्यूशन। मैं हूँ एहसन मन्ना। आज आप लोगों को बताएंगे एयर वॉशर के बारे में। देखिए, एयर वॉशर is a device which having a tank and inside air in and air out passage, eliminators both side, and water makeup valve, spray nozzles, water circulating pump, and external heater and कूलर जो एक्सटर्नली हम वाटर को गर्म और ठंडा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये इसके द्वारा ये कंसिस्ट है। और क्या है, इट इन्वॉल्व्स द फ्लो ऑफ एयर थ्रू ए स्प्रे ऑफ वाटर। ये जो इसमें एयर को स्प्रे नोजल के द्वारा पास किया जाता है। एयर ऊपर से जो नोजल है स्प्रे होता एयर एक साइड से दूसरे साइड में भेजा जाता है। ड्यूरिंग दिस कोर्स ऑफ फ्लो, जब ये फ्लो होता रहेगा उस समय द एयर में बी कूल्ड और हीटेड, ह्यूमिडिफाइड और डिह्यूमिडिफाइड और सिंपली एडियाबेटिकली सैचुरेटेड डिपेंडिंग ऑन द मीन्स ऑफ सरफेस टेम्परेचर ऑफ वाटर। तो ये जो है हमारा एयर फ्लो में हम कूल भी कर सकता और गर्म भी कर सकता है, जिसमें ह्यूमिडिफाइड भी हो सकता और डिह्यूमिडिफाइड भी हो सकता। और क्या है, उसके साथ साथ क्या है, सिंपली एडियाबेटिकली सैचुरेटेड भी होता। उसको वो डिपेंड करता है वाटर का सरफेस टेम्परेचर के ऊपर। ठीक है। नेक्स्ट जो है इसमें क्या बोल रहा है, द वाटर इज अकॉर्डिंगली एक्सटर्नली कूल्ड और हीटेड और सिंपली रिसर्कुलेटेड बाय ए पंप। ये तो सभी को मालूम है। ये जो पंप है ये वाटर टैंक से लेके इस द्वारा नोजल के द्वारा हमारा स्प्रे करता है। और क्या है, जो मेकअप वाटर है वो क्या करता, अगर इसमें से कुछ पानी लॉस हो जाता तो ये मेकअप वाटर बल्ब जो है ये हमारा मेकअप कर देता है। तो क्या है, मेकअप वाटर इज एडेड फॉर एनी लॉस इन द केस ऑफ ह्यूमिडिफिकेशन ऑफ एयर। ह्यूमिडिफिकेशन करने के लिए एयर में वो उसके लिए कुछ लॉस होता, वो मेकअप वाल्व के द्वारा इसमें पूरा हो जाता। और एलिमिनेटर प्लेट्स आर प्रोवाइडेड टू मिनिमाइज लॉस ऑफ वाटर ड्रॉपलेट्स। जो एलिमिनेटर लगाए हुआ बोथ साइड में एयर इन और आउट में, जहाँ पे कुछ भी वाटर पार्टिकल्स लॉस होता तो उसको रोकते हैं। ये है। तो इट रिमूव्स डस्ट पार्टिकल्स एंड पोलन विदाउट synthetic filter and uses evaporative cooling instead of a compressor। तो ये जो है ये क्या करता है, डस्ट पार्टिकल्स और पोलन को रोकता है, जिसके वजह से क्या है, सिंथेटिक फिल्टर का कोई ज़रूरत नहीं पड़ता, इवापोरेटिव कूलिंग हो जाता वो कंप्रेसर छोड़ के। मेकिंग इट पॉपुलर फॉर बोथ लार्ज इंडस्ट्रियल स्पेस एंड हाउस यूज़। तो ये जो है हमारा पॉपुलर हुआ ज़्यादा से ज़्यादा लार्ज इंडस्ट्रियल स्पेस के और घरों में। और क्या है, एलिमेंटर प्लेट्स कैच द एक्स्ट्रा वाटर ड्रॉप्स एंड क्लीन कूल एयर फ्लोज आउट। तो इसमें एलिमिनेटर प्लेट जो है वाटर ड्रॉपलेट्स को पकड़ लेता है, एक्स्ट्रा जो होता है और क्लीन भी हो जाता एयर, वो आउटलेट में फ्रेश एयर चले जाता। इको फ्रेंडली कूलिंग, फिल्टर फ्री क्लीनिंग। तो ये जो जिसके वजह से इको फ्रेंडली कूलिंग होता और फिल्टर फ्री
क्लीनिंग होता। फैक्ट्रीज, टेक्सटाइल्स मिल्स and large warehouse to control heat and dust for industrial and commercial uses। तो ये जो यूज़ इसका होता है, जो फैक्ट्री है, टेक्सटाइल मिल्स है, जिसमें हमारा जो मॉइस्चर ह्यूमिडिफिकेशन की ज़रूरत है, और लार्ज वायर हाउस, जो बड़ा वायर हाउस में भी हीट कंट्रोल करने के लिए, एंड डस्ट फॉर इंडस्ट्री में डस्ट कंट्रोल करने के लिए, एंड कमर्शियल यूजेस, ई कमर्शियल यूज में भी इस्तेमाल होता है। रेसिडेंशियल ऑल्सो टू स्टॉप ड्राई स्किन। रेसिडेंशियल मतलब घरों में इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, ड्राई स्किन थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है, इसके वजह से इसको इस्तेमाल करता है। तो ये सारी चीज़ हमारा एयर वाशर के ज़रूरत है, इसीलिए। तो ये सिंपली है, एयर इन और एयर आउट होता है एक साइड से, और ऊपर से नजल के द्वारा स्प्रे करा जाता है, वाटर सर्कुलेटिंग पंप के द्वारा पानी को स्प्रे करता। स्प्रे नजल जब स्प्रे होता, एयर उसके द्वारा जाए तो एयर के साथ क्लीन हो जाता है एयर वाशर, कोई डस्ट पार्टिकल्स नहीं रहता, पूरा फ्रेश एयर जाता। और ह्यूमिडिफिकेशन की ज़रूरत पड़े तो उसमें ह्यूमिडिफाइड भी होता है। अगर हॉट वाटर चलाएगा तो डिह्यूमिडिफाइड भी हो सकता। ये सारे चीज़ के लिए हमारा एयर वाशर इस्तेमाल किया जाता है जनरली। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।